लाल है तुलसी पत्ता, तो यही दवाई बनाएंगे गुल्लू का। लाल हरदे नाम है इस दवाई का नाम। ये पूरा एकदम साबुन की टिकिया की तरह वाला दवाई है पूरा एकदम। यही दवाई है दोस्तों सर्दी खांसी का। सूख गया, 1 चम्मच भर हो गया, जो गुल्लू पिएगा ना गुल्लू। चल बेटा तेरा दवाई तैयार। गुल्लू देखिए कैसे कह रहे। हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। लव मैच कपल ब्लॉग में आपका स्वागत है। आप लोग कैसे हैं दोस्तों? मतलब अच्छे हैं? स्वस्थ होंगे दोस्तों। तो सुबह सुबह नंदिनी अपना घर मतलब साफ सफाई में लगी हुई है और गुल्लू जी अपना घूम रहे हैं, देख लीजिए। ये देखिए नीचे अभी नहीं पहना दोस्तों, अभी पोटी कर दिया था ना, तो इसलिए। क्या हुआ, क्या हुआ, बोल दो गुल्लू जी। ये देखो इधर इधर इधर। ओह नो, इतना गंदा उड़ा रही है ना नंदिनी। बोल चलो गुल्लू हटो यहाँ से, मामा पूरा धूल उड़ा रही है। बहुत काम है दोस्तों, सुबह सुबह बहुत काम है हमें, क्योंकि आज तो हालत ख़राब होने वाला है। आज बहुत सारे कपड़े नंदिनी को खींचने हैं, जो कि इसमें भरती है बाल्टी में। 2 गो मतलब चादर है और भी सारे बहुत सारे कपड़े हम लोग उनके, जो 2-3 दिन से नहीं खींची थी नंदिनी, क्योंकि ठंडा बढ़ गया ना दोस्तों, इसीलिए नंदिनी अब डेली कपड़ा नहीं खींचती है, मतलब 2 दिन पे 1 दिन खींचती है ना। गुल्लू गुल्लू भी अब साफ सफाई में भिड़ झाड़ू मार रही है। नहीं बेटा मम्मा मारी ना झाड़ू, आप छोड़ दो। देखिए कितना गंदा हो गया, देखिए इसको भी नहलाना पड़ेगा आज दोस्तों। पूरा गंदा हो गया, मम्मा का साथ पूरा धुल धुल कर लिया है। तो ठंडा आ गया है, तो हम लोग क्या करेंगे, गर्म पानी के लिए तो जुगाड़ नहीं है, तो ठंडे पानी से नहाना पड़ेगा। तो चूल्हा है, चूल्हा जलाती तो हो जाता गर्म पानी, पर आज चूल्हा नहीं जला हमारा सुबह सुबह दोस्तों, क्योंकि घर का बहुत काम है। पहले घर का सारा काम करना है। कल तो आपको पता ही होगा कि पूरा जंगल काटे ना दोस्तों, पूरा एकदम हाथ पूरा छिला गया, पूरा सब लहर रहा है। नंदी का तो मत पूछिए, सगरों कट गया, इधर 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 पूरा, वो हाथ भी सब में दिक्कत है। हाथ में भी इतना लंबा कितना कट गया, देखिए ये सब कटा हुआ है पूरा, सब तरफ कट गया। वो झाड़ी ऐसा था, इसी में कट गया हमारा। गंदा बच्चा गंदे ही काम करता है दोस्तों, और चूल्हा का पानी निकालने पर लगे रहता है। हाँ वो करने दीजिए इसको, जो कर रहा है, फिर इसको नहला देंगे। पूरा साफ कर दिया दोस्तों, बहुत ही गंदा था। गुल्लू ज़्यादा गंदा खाता, सब चूल्हा का पानी फेंक दिया था। अब इसको गाड़ी में बैठा दिए, ना कहीं नहीं जाएगा। और सारे देखिए इतने सारे काम है, आज कपड़े धोने हैं, तो हम दोनों मिल के धोएंगे आज दोस्तों। क्या धो लेंगे उसके बाद ना, क्यों ठंडा ज़्यादा हो गया ना दोस्तों, अकेले नंदिनी करेगी ना तबीयत खराब हो जाएगा। अभी ठीक हुई है 2 दिन 3 दिन, मतलब अभी भी ठीक नहीं हुई सही से, तो अगर सारा काम अकेले करेगी तो हो गया। इसीलिए हम लोग दोनों मिल के जल्दी से धो लेते और फ्रेश हो जाते। हम लोग नहाना भी है दोस्तों। कल जो काम किया ना पूरा, मतलब नंदिनी का तो हाथ तो जो कट गया, मेरा भी कटा हुआ है, हाथ पूरा लहरेगा, इसीलिए दोनों मिल के ही करेंगे। मतलब करना ज़रूरी था दोस्तों, क्योंकि जंगल पर ज़मीन में हमारा हो गया था ना, और मट्टी गिराने में दिक्कत हो रहा है, तो इसीलिए हम लोग को करना पड़ा। तो अभी देखिए मट्टी आज बोले हैं गिरेगा तो गिरेगा, नहीं तो फिर देखते हैं। आज बोल रहे हैं, लेकिन हम भी बोले कि गिराइएगा मिट्टी, तो वो लोग भी बोले कि गिराएंगे, तो देखिए क्या होता है। तो चलिए पहले तो हम लोग अपना काम उम कर लेते हैं दोस्तों, फिर उधर जाएंगे। तो ये सब पूरा साफ़ सफाई कर लेते हैं, फिर मिलते हैं दोस्तों नहा धो के। दोस्तों हम लोग नहा धो के पूरा रेडी हो गए हैं, और गुल्लू जी भी नहा लिया है। और गुल्लू जी को ना ज़्यादा सर्दी हो गया दोस्तों, तो ना उसको आयुर्वेदिक दवाई बनाएंगे आज हम लोग गुल्लू के लिए दोस्तों। क्या नंदनी, अभी चाय पी लेते हैं दोस्तों, फिर वाला काम करेंगे। आप लोग भी देखिएगा बच्चे को ठंडे में कौन सा दवाई देना चाहिए, और वो हम नहीं दे रहे दोस्तों। आज से नहीं, जब गुल्लू 2 महीना का था ना, तब वो दवाई राजस्थान से भेजे थे एक हमारे फैमिली मेम्बर, मतलब हमारे सब्सक्राइबर दोस्तों, तो वही ला दवाई आज हम गुल्लू को फिर से देंगे। कि देख रहे हैं फिर सर्दी खांसी उसको फिर बढ़ रहा, दवाई का असर नहीं कर रहा। और वो पहले देते थे ना गुल्लू को, तो सर्दी खांसी उतना नहीं होता था, तो वही दवाई हम लोग बनाएंगे दोस्तों। तो चलिए पहले चाय बन जाता तो फिर बनाते उसको भी। तो देखिए तुलसी पत्ता लेके आए गए, यही लगेगा गुल्लू का दवाई में। पता नहीं नंदिनी अभी तक चाय बन गया लग रहा है, चाय तो बन गया, देख सकते हमारा। अरे दौड़ो मत ज़्यादा, एक तो तुलसी पत्ता, अरे ये दोस्तों ऐसा है हमारा लाल है तुलसी पत्ता, तो यही दवाई बनाएंगे गुल्लू का। तो पहले चाय पी ले रहे दोस्तों, आप लोग पी लीजिए चाय और बिस्किट। गुल्लू का गुल्लू गरम है, गुल्लू परेशान हो रहा है, देख कितना खुश होता है चाय और बिस्कुट देख के, देखिए कितना। और वही रोटी देंगे ना तो मुंह सुखा लेगा, तो मांग रहा है
चलिए दोस्तों, तो हम लोग चाय पी के फिर अगला काम करेंगे। और कौन सा दवाई है वो भी बताएंगे, मतलब जो इसमें लगेगा वो दवाई बताएंगे आपको। तो चाय पी लिए, अब वो दवाई नंदिनी अपना गोदरेज में रखी है, क्योंकि बहुत दिन हो गया ना दोस्तों। एक तो जो होता है ना डब्बा, वो चलता करीब 6 से 7 महीना। तो बाकी जितना हम लोग 12 पीस आया था, तो बाकी हम लोग आराम से गोदरेज में देखिए रख दिए। नंदिनी वही निकाल रही। अभी बहुत सारा बच्चा, और हम लोग निशा को भी दिए थे 1-2 क्या दी थी निशा को नंदिनी? 2 पीस उसको भी दिए थे, कि उसका भी अब छोटा बच्चा है ना दोस्तों, तो वो भी यूज करेगी तो अच्छा रहेगा। तो देखिए कहाँ रखी है नंदिनी, मिला नहीं है? पता नहीं दोस्तों, खोजना पड़ेगा किधर रख दिए, नंदिनी मिल नहीं रहा है। नहीं नंदिनी कहाँ रखी है, खोज के हैरान हो रहे हैं। तो बहुत दिनों बाद खोज रहे हैं ना दोस्तों, 1 साल हो गया हमारा, तब जाके अभी हम लोग सोचे कि अब वही दवा देंगे तभी असर करेगा गुल्लू को। हम रखते हैं संभाल के ही। कहाँ मिला? खोज रहे हैं। खोज रही है, पता नहीं कहाँ रख दी। हमको लग रहा है कि हम रखते हैं, ऐसा नहीं। तो रखे तो है ही दोस्तों, फेंकते तो नहीं है लोग दवाई गुल्लू का, तो कहीं तो होगा यही। घर तो ज़्यादा बड़ा है नहीं, 2 ही रूम का तो घर है, यहीं कहीं होगा, या गोदरेज में होगा, या तो पूरा पलंग में देखना पड़ेगा अच्छा से, तब जाके मिलेगा। हम लोग पूरा खोज लिए सब तरफ, और लास्ट इधर ही अंदर में है। अभी यही ओला उस साइड भी खोज लिया, अब इस साइड खोज रहे हैं। तो चलिए इस साइड हो तो जरूर मिलेगा। ये देखिए का में रखती है, पुराना बैग में रख देती है, उसे मिलेगा दोस्तों। चलिए मिल गया ना, बंद कीजिए। देखिए चलो बंद करो। हटा बेटा, हटा। ये एक तो निकालिए दवाई। बाहर में सब रख दो अच्छा से, यहाँ पलंग में रख दिया। हाँ देखिए बाप रे, पूरा घर छान मारे। देखिए पूरा घर खोजे, आखिरी में मिला दोस्तों। तो देखिए इस टाइप का दवाई है, ये देखिए, ये नाम है बाल हरडे नाम है इस दवाई का नाम। इसको क्या बोलते हैं? जन्म घुटी। अब इस दवाई को कैसे, गुल्लू का दवाई है दोस्तों, इसको कैसे बनाना है, सर्दी खांसी का दवाई। तो तुलसी पत्ता तो लाए हम लोग इतना सारा, ज़्यादा नहीं 4 पीस है। इसको कैसे करना अभी आपको हम लोग बताएंगे। ये देखिए हमारा पूरा सील है दोस्तों, जन्म घुटी। ये पूरा बढ़िया वाला पूरा सील, इस देख लीजिए आप लोग भी बढ़िया से। ये नाम है इसका जन्म घुटी, नहीं दूसरा नाम है बाल हरदे। हाँ। ये राजस्थान से आया था दोस्तों। चलिए तो अब इसको कैसे बनाना है, हम लोग तो बनाने जानते हैं, आप लोग भी अगर नहीं जानते दोस्तों इस दवाई का नाम, तो आप लोग जान लीजिए इसको कैसे देना है। चलिए ये निकाल रही है नंदिनी, ये तो फाड़ो मत। देखिए गुल्लू फाड़ो मत, तुम्हारे ही है, गुल्लू भी परेशान हो रहा है। ऐसे रहेगा इस टाइप में। देखिए दोस्तों कैसा दिखता है दवाई, ये देखिए पूरा एकदम साबुन की टिकिया की तरह वाला दवाई है, पूरा काला एकदम साबुन रहता पूरा है। काला एकदम रहता है। और इस पे कैसे करना है अभी नंदिनी करेगी, तो देख लीजिए कैसे हो रहा है। 3 से 4 पत्ते ले लिए बड़े नंदिनी, बड़े भी और छोटे छोटे भी। अब इसमें हम दे देते हैं ऐसे से पानी। अरे देखिए उसको तो ऐसे घसना है पानी के साथ, और वही रस जो ये नीचे देखिए गिर रहा है। ये देखिए है ना, गिर रहा है पूरा कालापन में। यही दवाई है दोस्तों सर्दी खांसी का। हम गुल्लू को यही देते थे, दवाई तो हम एकदम नहीं देते थे। पहले जब छोटा था तब यही दवाई खाता था गुल्लू, है ना गुल्लू। ये देखिए ऐसे करके उसको चुटकी में लगा के ऐसे पूरा करना है। जितना रस इससे निकलेगा उतना होगा फायदा ना गुल्लू। पूरा पानी काला हो जाएगा दोस्तों, जैसे पानी भी साफ था देखिए पूरा कैसे काई काला काई होता टाइप जा में रहा हो है। जाएगा। पूरा काला हो जाएगा पानी भी। हम तो कभी उनका एहसान कभी नहीं भूलेंगे, क्यों झूठ बोले। बहुत फायदा कर होता है गुल्लू को। इससे देखिए बहुत ज्यादा फायदा हुआ, बचपन में नहीं, यही इससे दवाई क्या होता है यूज ना, की। कफ उफ जितना भी जमा रहता है ना, कि लेटरिन के द्वार से निकल जाता है। हाँ ये नहीं रहता कि कोई किसी को नमूनिया भी होता है ना, वो सब कुछ नहीं है दोस्तों, बहुत ही ईजी है। सभी को अपने अपने चॉइस है, कोई बोलते सूट करते कोई नहीं, मगर मेरे बाबू को बहुत अच्छा तरह से सूट किया है, इसलिए हम दे रहे हैं दवाई ये वाला। देखिए पूरा पानी काला होते जा रहा है धीरे धीरे। अब हो गया, ज़्यादा नहीं। ये पूरा घसा गया है दोस्तों, पूरा पानी काला हो गया है। अब ये दवाई को हम लोग क्या करेंगे सकते हैं, नंदिनी ने पूरा घस के पानी पूरा काला हो गया है। अभी पूरा पानी साफ था, आप लोगों ने देखा। अब इस पानी को
अब क्या करना है, पूरा गर्म करना है दोस्तों, मतलब पूरा खौलाना है पानी को, और सिर्फ 1 चम्मच बचाना है जो कि गुल्लू को पी सके थोड़ा बस। सा एकदम कड़वा हो जाएगा दोस्तों। और एक तो ये तो हमारा बन गया दवाई, और जब बचा हुआ है तो ये बर्बाद तो होगा नहीं, अभी बहुत सारा इसमें दवाई अभी मिलेगा 6-7 महीना चलेगा अभी दोस्तों, बहुत। तो ये वाला क्या करेंगे हम, उसको धूप में रख देंगे, सूखेगा। सूखेगा। गुल्लू हाय हाय करता है, हट करता लड़का। तेरे लिए तो बन रहा दवाई, तुम्हें पिएगा, पूरा नेटा चूते रहता है ना तेरा। अब से धीरे धीरे खत्म हो जाएगा दोस्तों इसका नेटा चूना। ठीक ही नहीं हो रहा था अब इसको दोस्तों हम लोग गर्म कर रहे हैं, पूरी तरह से सुखा देना है पूरा 1 चम्मच। और ये देखिए इससे ऐसे करना है, जितना सूखेगा उतना गाढ़ा हो जाएगा दवाई। अब पूरा इतनी सुन करना है 1 चम्मच। गुल्लू तो पीने खोजता है, इसको जोर जबरदस्ती पिलाना है। उल्टी ना कर दे, पहले तो जोर जबरदस्ती दे देते थे, अभी पता नहीं। तो देख सकते हैं हमारा दवाई पूरा सूख के थोड़ा सा हो ये गया है। देखिए उतना सारा था, अब सूख गया, 1 चम्मच भर हो गया, जो गुल्लू पिएगा ना। गुल्लू तुम पिएगा, ये देखिए। और जितना इसमें पत्ता होता है ना निकाल उसको देंगे। छान लीजिएगा, पत्ता नहीं देना है, खाली पानी देना है, रस। ये देखिए, चल बेटा तेरा दवाई तैयार। गुल्लू देखिए कैसे कह रहे हैं, तेरे लिए ही है। गुल्लू सोच रहा है दोस्तों बढ़िया चीज बन रहा है चलो, हमारे चलो। लिए। चलिए तो दोस्तों दवाई तो हमारा बन के रेडी है, 1 चम्मच पूरा हो गया, देख ही लीजिए, पूरा सुखा के 1 चम्मच किए हैं। अब गुल्लू भी सोच बैठ गया है कि सोचा बढ़िया चीज है, खाएंगे। खाने का स्वाद एक बार खाएगा तो देखिए जैसे खाएगा सोच रहा था बहुत बढ़िया चीज है हमारे लिए, तो खुश है कि कुछ बना है। चलिए अब दोस्तों बिस्किट इसको ना हम बता दे रहे हैं इसका क्या नियम है ना, अगर बच्चे नहीं पीता तो 2 चीनी का दाना भी इसमें दे के गला लीजिएगा तो पी लेगा, और फिर दूध दे दीजिएगा अपना तो आराम से पी लेगा, उल्टी उल्टी नहीं कर देगा। और इसको जानते हैं लगभग ज़्यादा है तो 3-4 टाइम दे दीजिए, सुबह दे ज्यादा दीजिए। है, 2 टाइम भी बहुत है, 3 टाइम 4 टाइम देते थे छोटा था तब जाके मैं गुल्लू अभी लेकिन दवाई असर नहीं कर रहा, पता नहीं, अब इसको यही सब दवाई देंगे दोस्तों। अब 5 साल तक दे सकते हैं। ओम जय गुल्लू 5 साल, ऐसे नजर कर लीजिए। चलिए गुल्लू अपना दवाई पी रहा है दोस्तों। आ कर दिया, अब देख पी लिया, हाँ पी लिया दोस्तों। अब इसको दूध दे देते फट से, दूध दे दे दोस्तों पी लिया गुल्लू, अपना दिनेश को दूध पिला दे रही है। बाप रे, तो दोस्तों गुल्लू पी के चम्मच लेके खेल रहा है, हंस रहा गुल्लू, पिया ना था, मेरे को हंसी आ रही है। दूध पी लिया तो ठीक हो गया। तो चलिए दोस्तों आप लोग देखा इस तरह से हम लोग अपना गुल्लू को दवाई देते हैं। आप लोग भी दीजिएगा दोस्तों, बहुत फायदा बहुत केयर करना पड़ता है दोस्तों, छोटा बच्चा से इसको हम लोग यही सब, मतलब ये दवाई हम लोग को जो भेजे थे आप लोगों को तो बता ही दिया, राजस्थान से आया था दवाई, इधर नहीं मिलता हम लोग को, जमशेदपुर में मिलती हम लोग खोजे थे, मेरे को बताया तो आगे खोजे नहीं मिला तो बोलते तब नहीं मिला। वो बोलते मेरा बच्चा है हम भेजेंगे, हम बोले भी क्या कर सकते, तो भेजे। तो उनको हम बोलना चाहते हैं आपका दवाई हमारे तरफ क्या बहुत बोले, काम बहुत किया काम आया दोस्तों, और दिल से हम धन्यवाद और आई लव यू आपको बोलते हैं। तो चलिए दोस्तों आज का ब्लॉग यहीं तक रखते हैं। गुल्लू के लिए दवाई था दोस्तों, जो आप लोगों को बताना था कि इस तरह का दवाई हम लोग देते रहते हैं और गुल्लू को सुबह बीच बीच में। से थक गए काम करते। काम भी बहुत था आज, तो हम लोग बहुत काम भी किए। तो चलिए दोस्तों अब हम ब्लॉग लोग को यहीं एंड करते हैं, चलते हैं, लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर कीजिएगा। हमारे वीडियो को देखने के लिए तहे दिल से धन्यवाद धन्यवाद दोस्तों, दोस्तों। बाय बाय कर दो बेटा। बाय चलो बाय दोस्तों, दोस्तों, बाय नेक्स्ट बाय। वीडियो मिलते हैं नए ब्लॉग के साथ।